होम रेमेडी के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। जैसे ही मौसम चेंज होता है बच्चों में कफ एंड कोल्ड बहुत जल्दी होता है, तो मैं आपको एक ऐसा काढ़ा शेयर करने जा रही हूँ जो मेरे बच्चों के लिए बहुत इफेक्टिव रहा। इस काढ़े के साथ साथ आप बच्चों के पैरों पे थोड़ा सा विक्स अप्लाई करके उस पर सॉक्स पहना दीजिए। प्लस अगर उनको कंजेशन और नोज ब्लॉक है तो वार्म मस्टर्ड ऑयल चेस्ट पे, थ्रोट पे और नोज पे मसाज कीजिए, उन्हें बहुत आराम मिलेगा। तो चलिए देखते हैं इस काढ़े के लिए हमें किन किन सामानों की ज़रूरत है। इस काढ़े के लिए हमें कुछ सिंपल इंग्रेडिएंट्स चाहिए, जैसे तुलसी, हल्दी, अजवाइन, गुड़। दैट्स इट। लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहले 1 कप पानी। When it start boiling, we will add ajwain, half a teaspoon ajwain, pinch of haldi, 2-3 tulsi leaves। मैं इसको छोटे छोटे टुकड़ों में डाल रही हूँ। अब इसको तब तक बॉईल करेंगे जब तक ये 1/4 ना रह जाए। इट इज बॉइलिंग। प्लीज यूज स्टील और आयरन यूटेंसिल्स फॉर किड्स और फॉर बेबीज। प्लीज अवॉइड यूजिंग एल्यूमिनियम एंड नॉन स्टिक पैन्स। अब हम इसमें अकॉर्डिंग टू टेस्ट इसमें गुड़ डालेंगे एज अ स्वीटनर। एंड गुड़ कफ एंड कोल्ड में भी काफ़ी अच्छा रहता है। I will stir a little. After adding gur or jaggery, switch off the flame. Now we just sieve it. See, this is how it looks. आप इसको छोटे बेबीज़ को 1 स्पून से स्टार्ट कर सकते हैं आफ्टर 3 मंथ्स, और उसके बाद इसकी क्वांटिटी अकॉर्डिंगली बढ़ा सकते हैं। आप इसको बड़े बच्चों को भी दे सकते हैं एंड इट वर्क्स अ लॉट फॉर माय किड्स।